Good afternoon, children. Now today I am taking a poem on page number 62, that is Harry Pushed Her. Harry pushed her. Harry is a boy, a small boy. Pushed her. Her means who? You will come to know in the poem. Her is his sister. Harry ki behen hai, jo viklang hai. Who is handicapped, she is not able to walk, she has to go on the wheelchair. Now we'll see what Harry does for his sister. Apne behan ke liye wo kya karta hai. Every child wants to live normal life like other children, running, playing with a ball, swinging, flying kite, etc. Har bacche ko, every child wants to live a normal life, sadharan jivan, simple jivan. He likes to run, bhagna, daudna, playing with the ball se khelna, gend se khelna, swinging, jhula khelna, flying kite, patang udana, etc. It is hard to imagine that a child would willingly renounce this normal life to bring cheerful life into the life of someone else. And now see, it is hard to imagine that a child would willingly renounce. Wo tyag karta hai, tyag. Renounce means tyag karna. That he does not run, he does not play. He does not play with the ball. Wo jhula nahi khelta hai, he is not swinging, he is not flying kite. But he is helping his sister, elder sister who is handicapped, jo viklang hai. जो चल नहीं सकती है और दूसरे के जीवन में आनंद लाने का उसका मकसद है वो है हैरी. हैरी एक लड़का है जिसका नाम हैरी है और वो अपने विकलांग बहन के लिए अ ब्रदर हु इज हेल्पिंग हिज सिस्टर हु इज हैंडीकैप्ड एंड ब्रिंग चीयर इन हर लाइफ. हैरी पुश्ड हर. हैरी pushed her. Pushed means what? Moving something, somebody forward and behind, forward and backward. Harry pushed her. Usko dhakelta tha, aage piche. He pushed her round. Usko har gol ghumata tha. He pushed his sister. What did he do? He pushed his sister. He pushed his sister means he was not, the sister was not standing. Uski behan khadi nahi thi. उसकी बहन बैठी हुई नहीं थी. वो ऐसे ही वो कुर्सी पे बैठी और वो उसको ढकेल रहा है या तो वो खड़ी है उसको ढकेल रहा है ऐसा नहीं. शी वॉज सिटिंग ऑन द व्हील चेयर बिकॉज यू नो हैंडीकैप पीपल आर सिटिंग ऑन द व्हील चेयर एंड दे हैव टू डू एवरीथिंग वॉट एवर दे कैन डू ऑन द व्हील चेयर. व्हेन डिड ही पुश? बिफोर द स्कूल. वो स्कूल जाता था. ही वॉज गोइंग टू स्कूल बट बिफोर ही कुड गो टू स्कूल ही वुड पुश हिज सिस्टर टू गो टू टॉयलेट to go to washroom, to go to have a round in the garden. After the school, when he used to come back from school, on weekends, weekends means जब शनिवार रविवार को स्कूल को छुट्टी रहती थी वो अपने बहन को चेयर पर ढकेलता था. He was pushing his sister on the chair. He pushed his sister, he had no friends. देखो कितनी बुरी बात है. We have all friends, हमको सबको दोस्त है, सहेलियाँ है, हम उनके साथ खेलते घूमते. मगर हैरी वॉज नॉट डूइंग लाइक दैट. ही वॉज ओनली बिजी पुशिंग हिज सिस्टर. पुशिंग हिज सिस्टर मीन्स वॉट? नॉट जस्ट टू पुश, सिर्फ धक्का मारना नहीं, मगर वो व्हील चेयर को पकड़ के अपने बहन को उसको जो जो उसकी अपेक्षा है वो सब पूरी करता था. ही पुश्ड हर स्कूल हॉलीडेज. जब स्कूल को व्हेन देयर वॉज अ हॉलीडे फॉर द स्कूल he used to push her on the chair, he used to take her wherever she wanted to go. And Christmas time, because Christmas time there are 10 days holidays, you know, we also get 10 days holidays. So he was pushing his sister during that time. Pushing his sister means helping his sister whatever she desired. Usko jo jo apeksha thi, wo puri karta tha. The children always sang their made up rhyme and children, other children who were looking that Harry was pushing his sister, they made up a rhyme. Rhyme bolo to kavita, ek geet unhone banaya tha.
हैरी पुशर पुशर नाउ, हैरी पुश द क्रेजी काउ, वो क्या बोलते थे, हैरी पुशर पुशर नाउ, उसको ढकेलते रहो ढकेलते रहो, हैरी पुश हर पुश द क्रेजी क्राउ, क्रेजी क्राउ मीन्स अ हेल्पलेस गर्ल, जिसको मदद की ज़रूरत है, जिसको चल नहीं सकती है, हाँ क्रेजी, क्रेजी मीन्स उसी को लटका लटके रहना, वो हरदम उसको ही उसके चेयर को ही लटका रहता था, वो ढकेलते रहता था, ही वॉज पुशिंग द चेयर, पुशिंग द चेयर हेल्पिंग हिज सिस्टर, हैरी पुश्ड हर विदाउट स्ट्रेन, एंड हैरी पुश्ड हर विदाउट स्ट्रेन मीन्स बिना कोई फिक्र के, विदाउट वरिंग, ही डिड नॉट वरी एनीथिंग, ही वॉज जस्ट पुशिंग हर, पुशिंग मीन्स सिर्फ धक्का देना नहीं, उसकी चेयर जो व्हील चेयर है उसको लेके उसको जहाँ जाना है, बाजार में जाना है, घूमने जाना है, बगीचे में जाना है, घर में कोई घूमना है, उसकी चेयर वो ढकेलते रहता था, ही वॉज ऑलवेज पुशिंग हर चेयर एंड मेकिंग हिज सिस्टर हैप्पी, थ्रू स्नो सनशाइन विंड एंड रेन, थ्रू स्नो बर्फ भी गिरा, इट इज द सन इज शाइनिंग, द विंड इज देयर, द रेन इज देयर, बट ही वॉज पुशिंग हिज सिस्टर्स चेयर, शी स्माइल स्ट्रेंजली, वो बड़े विचित्र प्रकार से हंसती थी, एंड नेवर सेड अ वर्ड, और कभी भी एक शब्द नहीं बोलती थी, एंड शी स्माइल स्ट्रेंजली, बड़े विचित्र प्रकार से वो हंसती थी मगर उसने एक शब्द कभी नहीं बोला, ही पुश्ड हर फॉर ईयर्स, ही पुश्ड हर फॉर ईयर्स, नॉट फॉर वन डे, नॉट फॉर वन वीक, नॉट फॉर वन मंथ, बट ही पुश्ड हर फॉर ईयर्स, इट वॉज सो एबर्स्ट, एबर्स्ट मीन्स वॉट, स्ट्रेंज, बहुत ही विचित्र था कि वो उसको सारा जीवन उसकी व्हील चेयर को ढकेलता था, ही वॉज पुशिंग हिज हर व्हील चेयर थ्रू आउट हिज यंग, दो ही वॉज यंग, ही वॉज पुशिंग हिज सिस्टर, ही वॉज हेल्पिंग हिज सिस्टर, हैरी वॉज 12, हैरी खाली 12 साल का था, हैरी वॉज ओनली 12 ईयर्स ओल्ड, हिज सिस्टर वॉज 23, हिज सिस्टर वॉज 23, यू जस्ट इमेजिन दैट हिज सिस्टर वॉज 23 एंड हैरी वॉज 12, मीन्स हिज सिस्टर वॉज 11 ईयर्स एल्डर टू हिम, एंड दिस स्मॉल बॉय वॉज हेल्पिंग हिज सिस्टर टू पुल द चेयर, टू पुश द चेयर, टू कम फुलफिल हर डिजायर, टू फुलफिल हर विश, हैरी नेवर हैड अ चाइल्डहुड लाइक मी, हैरी नेवर हैड अ चाइल्डहुड लाइक मी, हाउ आई हैड अ चाइल्डहुड, जैसा मेरा बचपन था, जैसा तुम्हारा बचपन है, वैसा हैरी को कभी बचपन मिला नहीं, वाई, बिकॉज ही वॉज बिजी पुशिंग हिज सिस्टर्स व्हील चेयर, हैरी पुश्ड हर विदाउट केयर, बिना कुछ केयर किए हुए, बिना कुछ फिक्र किए हुए, विदाउट केयरिंग एनीथिंग, विदाउट केयरिंग फॉर फूड, विदाउट केयरिंग फॉर एनीबडी, हैरी वॉज जस्ट पुशिंग हर, जस्ट टेकिंग हर व्हील चेयर वेयर एवर शी सेड, ही पुश्ड हिज सिस्टर इन हर व्हील चेयर, और उसके ही पुश्ड हिज सिस्टर ऑन हर व्हील चेयर, बिकॉज शी वॉज हैंडीकैप, वो अपंग थी, वो विकलांग थी, इसलिए हैरी उसको अपने चेयर पर हरदम लेके जाकर घुमा करता था, उसने कोई भी परवाह नहीं की, किसी की परवाह नहीं की, उसने अपने दिल से अपनी बहन की सेवा की, ही हेल्प हिज सिस्टर विथ ऑल हिज हार्ट, ही फॉगॉट हिज चाइल्डहुड, उसने अपना वो अपना बचपन भूल गया, मगर अपनी बहन विकलांग थी, उसको वो मदद करता था, हिज सिस्टर वॉज हैंडीकैप, नॉट एबल टू वॉक, शी वॉज ओनली ऑन द चेयर, ही हेल्प्ड हिज सिस्टर, सो होप दैट वी ऑल शुड डू द सेम वर्क, थैंक यू चिल्ड्रन, हैव ए नाइस डे, रिगार्ड्स टू योर पेरेंट्स, एंड दिस इज द एंड ऑफ द पोएम, यू रीड द पोएम नाइसली, दिस मे कम फॉर द रिटर्न इन योर एग्जाम, थैंक यू वेरी मच.